इजरायली किसान के पास एक कुत्ता था। ईरानी नानी के पास एक शेर था। कुत्ता दिन रात शोर मचाता, हर तरफ भौंकता और सबको डराता रहता। ईरानी नानी के पास एक बब्बर शेर था जो चुपचाप बैठा रहता, लेकिन जब दहाड़ता तो जमीन भी कांप जाती। कुत्ते ने शेर के सामने भौंकना शुरू किया। मैं सबसे बहादुर हूँ। नानी ने मुस्कुराकर शेर को देखा। शेर ने एक जोरदार दहाड़ मारी। कुत्ता फौरन दुम दबाकर भागा और जाकर एक पेड़ पर बैठे बंदर से लिपट गया और बोला, अब्बू, मुझे बचा लो। नानी जोर से हंसी और बोली, ईरान के शेर से मत उलझ, वरना बंदर के पास भागना ही पड़ेगा।